हाय एवरीवन, आज मैं आपके लिए ऐसी चाय की रेसिपी लेकर के आई हूँ जिससे आप सर्दी, जुकाम, खांसी और बुखार इन चारों चीज़ों को चुटकियों में छू मंतर कर पाएंगे। बहुत ही कम समय में ही सर्दी जुकाम ख़त्म हो जाएगा। खास करके बच्चों को भी आप ये चाय दे सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ली हैं करीब 8 से 10 पत्ती मैंने तुलसी की ली हैं। तुलसी रामबाण उपाय होता है जुकाम, सर्दी, खांसी को दूर करने का। तो ये बुखार में भी काफ़ी बेनिफिशियल है। और मैंने यहाँ पर एक टुकड़ा लिया है अदरक का, और मैंने 8-10 यहाँ पर ली है काली मिर्च, और 2 ली है मैंने लौंग। अब हम गैस में यहाँ पर एक भगोना रख देते हैं और इसमें हम डालेंगे 1 कप पानी, और पानी को हम गर्म होने के लिए छोड़ देते हैं। अब हमने जितनी भी यहाँ पर तुलसी, काली मिर्च, लौंग, अदरक लिए थे, इन सभी को हम अदरक कूटने वाले कुटने से खूब अच्छे से कूट लेंगे। तो आपको खूब बढ़िया इसको बारीक कूटना है ताकि जितना भी तुलसी का रस है वो अच्छे से इस मिश्रण में निकल आए। तो आपको खूब अच्छे से इनको कूट लेना है। तो ये देखिए, मैंने इनको अच्छे से कूट लिया है। सभी चीज़ें बहुत अच्छे से क्रश हो चुकी हैं। अब हम इसको अलग निकाल लेते हैं। तो जब तक हमारा पानी भी गर्म हो चुका है, और जैसे ही पानी गर्म हो जाए आप इस मिश्रण को इसमें डाल दीजिए पानी में। तो सबसे पहले आपको इसी मिश्रण को डालना है। इससे जितना भी इसका टेक्सचर है अदरक का, काली मिर्च का, वो बहुत अच्छे से पानी में उतर आता है, और उतनी जल्दी ही आपका जुकाम, सर्दी, खांसी दूर होगी। अगर आपको हरारत लगती है, कभी कभी थकान हो जाती है, कपकपाहट लगती है, शरीर में बुखार जैसा आता है, तब भी आप इस चाय को पी लीजिए, फटाफट दूर हो जाएगी। अब आप इसमें डालिए चाय पत्ती। तो आप जितनी पसंद करते हैं चाय को, डार्क या लाइट, उस हिसाब से चाय पत्ती डाल लीजिए। और अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ चीनी। तो चीनी भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर 2 चम्मच चीनी ली है। तो इनको हम अच्छे से अब पकने देते हैं। खूब अच्छे से इनको पकने दें जब तक चाय का बढ़िया कलर ना उतर आए। अब हम इसमें डालेंगे 1 कप दूध, और जिस तरह हम नॉर्मल चाय को पकाते हैं इस तरह हमको चाय को खूब पका लेना है। लेकिन यहाँ पर आपको चाय को खूब अच्छे से पकाना है। जितना आप अच्छे से इसको पका लेते हैं उतने अच्छे से ही इन सभी चीज़ों का जो टेक्सचर है, फ्लेवर है, वो चाय में उतर आएगा। सबसे ख़ास बात क्या है, नॉर्मली हम कोई भी चीज़ काढ़ा वगैरह बनाते हैं तो बच्चे नहीं पीते हैं, घर वाले भी नहीं पीते हैं। तो ये चाय खुशी खुशी बच्चे पियेंगे। बहुत टेस्टी लगती है, और चाय तो वैसे भी आजकल हर किसी को पसंद होती है, और सर्दियों के मौसम में तो चाय सभी लोग पीते भी हैं। तो ये बहुत बढ़िया चाय लगती है। तो आप इस तरह से चाय को खूब अच्छे से पका लीजिए। तो आप इसको धीमी आंच में पकाएंगे तो और भी बढ़िया टेस्ट आता है, और इसके जो फ्लेवर है बहुत अच्छे से चाय में उतर करके आते हैं। तो चाय जो है हमारी बहुत अच्छे से पक चुकी है। तो चलिए अब हम चाय को कप में छान लेते हैं। तो लीजिए, चाय को हम छान लेते हैं। हमारी चाय बन करके तैयार है। इस चाय को आप बच्चों को, बड़ों को, बूढ़ों को, किसी को भी पिला सकते हैं। बहुत जल्दी आराम लगता है, सिर दर्द से भी आराम लगता है। ये बहुत अच्छी चाय है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें, बनाकर देखें। नॉर्मल भी आप पी सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपको जुकाम, सर्दी हो तभी आप पिएं। नॉर्मल भी आप बच्चों को कभी कभार ज़रूर दीजिए, हफ्ते में 1-2 बार इस चाय को दीजिए। बच्चों को सर्दी, जुकाम ये सब समस्याएं होंगी ही नहीं। तो मैं अपने बच्चों को ज़रूर ये चाय पिलाती हूँ। आज भी मेरे बच्चों को अगर जुकाम, खांसी हो जाती है तो मैं उनको ये चाय फटाफट से बना करके दे देती हूँ। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें, और ऐसी वीडियो देखना चाहें तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।